एक घने जंगल में बहुत सारी चिड़िया रहती थी, लेकिन वे हर वक्त आपस में लड़ती और झगड़ती थी। एक दिन चिड़ियों के मुखिया ने सबको दो टीमों में बांट दिया ताकि शांति बनी रहे। तभी जंगल में एक भयानक वेदिया आया जो हर रात एक चिड़िया को उठाकर ले जाता। डर के मारे सारी चिड़िया फिर से एकजुट हो गईं और मिलकर वेदिया को भगा दिया। अब अगर किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सारे चिड़िया रोने लगे।